कवर है और वाह ओके। ये पुराना लग रहा है। ये नया एक्शन कैम दिख नहीं रहा है। अगर आप ये कैमरा देखो तो ये एक नया एक्शन कैम नहीं दिख रहा है। तो आप भी देख सकते हो कि मैंने ये एक नया फ्लिपकार्ट से एक पैकेज आया है। ये मेरा नया Y4K एक्शन कैम है। ये कोई नया कैम तो नहीं है, मतलब मार्केट में ये नया नहीं है, फिर भी मैं सोच रहा था कि एक ऑल्टरनेटिव एक्शन कैम है ये। तो मेरे पास ऑलरेडी DJ ऑस्मो है, तो मैं कोशिश कर रहा था कि मैं एक 4K और एक 4K एक्शन कैम लेके देखूं, सो दैट वो मेरा बैकअप कैमरा बने। सो अभी इसका अनबॉक्सिंग करेंगे और फिर देखेंगे ये कैसे परफॉर्म करता है। तो बॉक्स एक चीज़ मुझे अच्छा लगा कि जब मैं आप मुझे देखो कि जब मैं देखता हूँ एक फ्लिपकार्ट का बॉक्स अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस और मैं जब देखता हूँ अमेज़ॉन का, फ्लिपकार्ट का एक प्रॉपर अच्छा बॉक्स में वो आता है और ये काफ़ी अच्छा स्टडी बॉक्स है। और उसके अंदर ये जब अमेज़ॉन का आता है वो एक फ्लेम्जी कवर के अंदर आता है। उसके अंदर अगर सेलर ने आपको कवर दिया तो फिर ठीक है, नहीं दिया तो गया। तो इस मामले में मुझे फ्लिपकार्ट का मैं ज़रूर उसको मैं अच्छा मानूँगा कि उन्होंने एक अच्छे कवर के साथ। ओके, तो ये इस बॉक्स में हमें ये रिसीट और ये कैमरा मिला है। अगर आप देख पाओगे तो इसमें एक 4K जो Y4K है एक्शन कैम, उसके साथ आपको एक ब्लूटूथ सेल्फी स्टिक मिला है। अब एक बड़ा प्रॉब्लम है वाई के साथ, जो मुझे चेक करना है क्या इसके साथ इन्होंने केसिंग दिया है या फिर नहीं, मेरे को दूसरा केसिंग लेना पड़ेगा। ये भी अच्छा है, एक हाई लेवल कवर है और वाह ओके। ये पुराना लग रहा है। ये नया एक्शन कैम दिख नहीं रहा है। अगर आप ये कैमरा देखो तो ये एक नया एक्शन कैम नहीं दिख रहा है। ओके, इंटरेस्टिंग। अनबॉक्स करिए, देखते हैं कैसा है। ठीक नहीं रहा तो फिर लौटा देंगे। सीरियसली कहूँ कितना गंदा है, मुझे पता भी नहीं कि लगा है कि नहीं। यहाँ से खोला हुआ लग रहा है या फिर ये लोग डुप्लीकेट लगाए हैं। माय गॉड, जो भी है लिया है तो चेक करते हैं। पर ऑब्वियसली ये बहुत ही साफ नहीं है। मैं कोशिश कर रहा हूँ साफ करने की, और शायद ही साफ ना हो। जब इस क्वालिटी में आपको ये पैकेजिंग मिलता है, ऑब्वियसली ये रिस्क है। मैं सोच रहा हूँ कि इसे खोलूँ कि लौटा दूँ। चलिए देखते हैं, इसे खोल के देखते हैं इसका हाल क्या है। अगर ये खराब निकला तो फ्लिपकार्ट वाला हो जाएगा, और ये अगर ढंग का निकला ठीक है, चला लेंगे। ठीक है, अनबॉक्स कर रहे हैं। एक तरीके से ये मेरा अनबॉक्सिंग फेलियर है। ओके, तो आपको इसमें क्या क्या मिलता है ये आप देख सकते हो। ओरिजिनल वाला यहाँ पे लगा है।
थिंक पुराना वाला है, कोई देख लेते हैं। ये एक ये आप देख सकते हो वाई डोम कैमरा बोल रहे हैं, Yi4K एक्शन कैमरा। ये उसका जो बुकलेट है, ये उनका एक वाई का लोगो है और कुछ एडिशनल बुकलेट्स। आई थिंक ये उनका मेन बुकलेट है जो समझाएगा कि कैसे इसे यूज़ करें। तो देख लेते हैं कैसे। आप ये देख सकते हो कि काफ़ी बड़ा है, पर इसमें इन डिटेल उन्होंने समझाया है कि आप कैसे क्या कर सकते हो। तो मैं पढ़ेंगे और चेक करेंगे कैसा ही है। और फाइनली ये इनका वारंटी कार्ड है, पता नहीं इंडिया में काम भी करेगा कि नहीं। और ये फाइनली इनका, ये भी उनके वारंटी कार्ड में आता है। ये ओरिजिनल दिख रहा है, ओरिजिनल आपका ब्लूटूथ, इसका वाई का ओरिजिनल ब्लूटूथ रिमोट है। काफ़ी अच्छा क्वालिटी का, इनफैक्ट ये पहली बार मैं इतना अच्छा क्वालिटी का कोई ब्लूटूथ क्लिक देख रहा हूँ। ये काफ़ी काम का है। अगर ये मैं देख पाया, यूज़ कर पाया, तो ऑब्वियसली बहुत ही काम की चीज़ है। ये और क्या है देखते हैं। ये भी अगर आप देखो तो काफ़ी क्लीन है। आई थिंक वन ऑफ द बेस्ट आपका जो सेल्फी स्टिक्स में से ये काफ़ी अच्छा सेल्फी स्टिक है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी की है। लिटरली ये शायद सबसे बढ़िया क्वालिटी की सेल्फी स्टिक मैंने कभी देखी है, या उस मामले में ये सही है। इसमें नीचे भी कुछ आता है। ये जो आपका बुकलेट है, ये बताता है कि आप कैसे सेल्फी स्टिक के साथ ये जो कैमरा यूज़ कर सकते हैं। आप देख सकते हो कि ये सेट नहीं दिखा है, हम सेट करेंगे आराम से। उसके बाद हम आते हैं ओरिजिनल कैमरा पे। कैमरा काफ़ी छोटा है एंड काफ़ी हैंडी भी है, आप देख सकते हो। काफ़ी अच्छा कैमरा है ये। ज़रूर ऑब्वियसली ये मेरे डीजे ऑस्मो के उतना छोटा नहीं है, पर हाँ उतने साइज़ का होगा। और ये 12 मेगापिक्सल का है एक्शन कैमरा। तो इसे भी हम साइड में रखते हैं और क्या है देखते हैं इसमें क्या है। ये खाली डब्बे हैं या कुछ, इसमें ये खाली डब्बा है। ओके, इसमें क्या देखते हैं। इसमें इन्होंने एक अच्छा, तो ये माइक्रो यूएसबी है। आज के वक्त में माइक्रो यूएसबी ठीक है, पर क्वालिटी अच्छा है, देख लेंगे हम इसे। और क्या दिया है, इसमें इसकी बैटरी है। ये आपका, अगर आप देख सकते हो, ये इसकी बैटरी है। ओके, बस सो आपका ये सारी आइटम्स आपको इस टोटल एक साथ मिलता है। तो हो गया इसका अनबॉक्सिंग। इसका डिटेल रिव्यू आराम से करेंगे।
Because there's some mommy. Mommy, yeah! Come on, mommy. You're running up. Go inside. Sneak up for no one coming. Right. I'm going to see that. I'm going to call me. Wow, so toy! Wow, so toy! Wow, so toy! I love the toys. Shopping. Where is it, baby? Mommy, where are you? Quiet, quiet. There's a mommy. What's wrong? Maybe I'll be you. So as you can see, setting up the micro USB is a task thanks to this particular small setup. I hope this doesn't become a major challenge. Let's see.
You can also see that it has a protective coating. Camera is fine, but yeah, I am worried to have. I'll test it out later. Right now I won't take the risk of running it. Let's see, let's open it and see how what's the quality of this particular selfie stick. This is nice. It's really a nice selfie stick. Let's see if it really opens up. How much it opens. Okay. I can show you. You can see how big is the selfie stick. Not really. It's okay. You have to tighten it and loosen it up. Good quality. Probably the best quality that I have for now. Yeah. I think this is good. I'll see its vlogging quality. Unfortunately, because of the आप देख सकते हो कि इसके मुझे पता नहीं इसका, क्योंकि इसका ऑडियो तो मैंने लगा नहीं सकता। बाकी काम के लिए मैं यूज़ कर सकता हूँ इसे। 4K 30 जो है इससे मैं यूज़ कर सकता हूँ। चलिए, ये था मेरा ओवरऑल सेटअप का वीडियो।